राधे राधे साथियों, कैसे हैं आप लोग। आशा है बहुत बढ़िया होंगे। आज और एक और नई वीडियो के साथ आया हूं मैं मैनपुरी रेलवे स्टेशन की। देखते हैं अभी तक कितना बदल चुका है और अब नई अपडेट। ये है नवंबर महीने की वीडियो। सॉरी गाइस, ये अभी तक मैं अपलोड नहीं कर पाया क्योंकि मेरे पास टाइम नहीं था, तो इस वजह से डिले हो गया है। ये दिसंबर महीने में आएगी आपकी वीडियो। देखते हैं अभी तक क्या बदला है, कितनी कार्य हो गया है। चलिए वीडियो शुरू करते हैं। जैसा कि आप लोग देख सकते हैं कि बिल्डिंग बनकर रेडी है। एक साइड रह गई है, बस उस पर प्लास्टर वगैरह होना बाकी है। बाकी इस पर पुट्टी वगैरह कर दी गई है, प्लास्टर वगैरह भी हो चुका है। भीतर का काम बचा हुआ है अभी तक। और जैसा कि आप लोग देख सकते हैं, ये नया डेंटिंग पेंटिंग कर दिया गया है, जो कि होता है। अभी तक जो पुराना सिस्टम है वो चल रहा है। और ये आप लोग देख सकते हैं, एडवर्टाइजमेंट भी होने लगा है स्टेशन पर भी। और ये इंडिकेशन जो डिस्प्ले थी वो भी ओपन करके देखा जा रहा है अभी। कभी कभी ये ऑन होती है, कभी कभी ऑन नहीं होती है, तो इस पे मत रहना। जब तक ये प्रॉपर तब तक नहीं चलेगी जब तक इस पूरा स्टेशन बनकर रेडी नहीं हो जाता है, इसका इनॉग्रेशन नहीं होता है। ठीक है, तो कभी दिन ये ऑन रहेगी। जैसे कोच इंडिकेटर भी हो गए, कोच डिस्प्ले भी हो गई, और ट्रेन इंफॉर्मेशन डिस्प्ले भी हो गई, वॉच डिजिटल वॉच हो गई आपकी। ये कभी ओपन होगी, कभी कभी नहीं होगी जब तक इसका प्रॉपर ये पूरा स्टेशन बनकर रेडी नहीं होता है। और ये नया फुटओवर ब्रिज जो बन रहा है, ये भी काफ़ी हद तक बन चुका है। बस अब इस पे थोड़ा काम बाकी रह गया है। अभी ये है कि आप लोग देख सकते हैं कि ये भी जो इसका रह गया था, जो बाहर से आ रहा था, लेकिन अभी तक वो गटर लॉन्च कर दिए गए हैं, जो कि रेडी है बिल्कुल। अब बस इसका फाइनल स्टेज पर है वो भी। इसकी सीढ़ियाँ फिर बचेंगी, वो भी धीरे धीरे बनाई जाएंगी। सीढ़ियाँ भी बनेंगी इसकी। और आप लोग देखिएगा कितना क्या कुछ बदला है अभी तक मैनपुरी। बहुत कुछ बदलना बाकी है। और मेरी आशा है, मैं भी बहुत ट्यूट कर रहा हूँ रेलवे को, क्योंकि मुझे पता है आप लोगों के बहुत कमेंट आते हैं कि भाई यहाँ ट्रेन मिलनी चाहिए दिल्ली के लिए, लखनऊ के लिए कोई सीधी ट्रेन नहीं है। मेरा प्रयास रहेगा कि वीडियो के माध्यम से मैं रेलवे के अधिकारियों तक ये बात पहुंचा सकूं। तो आप लोग प्लीज़ इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें और सपोर्ट करें भाई। हो सकता है आपकी एक शेयर किसी के लिए कामयाब बने। और मैं होता हूँ अब शांत, और आप लोग कीजिएगा मैनपुरी रेलवे स्टेशन का व्यू एंजॉय। जय श्री राधे।